पापा ये लो गुब्बारे, मुझे जल्दी से एक एरोप्लेन बना के दो। रुक जा चुटकी बेटा, तुम्हारी टैलेंटेड पापा अभी अपने हाथों की जादू से एक एरोप्लेन बना के देगा, वो भी 2 मिनट में। अरे कंजूस पापा, मेरे लिए एक सच में एरोप्लेन खरीद के लाओ ना। नहीं चुटकी बेटा, जो चीज घर पे ही बन सकता है उसमें फालतू में पैसे बर्बाद क्यों करे। ये देखो बन गई तुम्हारी एरोप्लेन, क्यों अच्छा है ना। अरे वाह कंजूस पापा, ये तो शानदार। अरे पापा मुझे ये बेकार साइकिल नहीं चाहिए, मुझे तो एक पहिए वाला साइकिल चाहिए। रुको बेटा, मैं तुम्हारे लिए घर पे ही एक पहिए वाला साइकिल बना लेता हूँ, वो भी गुब्बारे से। बेटा जो चीज घर पे ही बन सकता है उसके लिए फालतू में पैसा खर्चा क्यों करे। बेटा तुम्हारी पापा इतना टैलेंटेड है जो गुब्बारे से 2 मिनट में किसी भी चीज को बना सकता है। देखो बेटा बन गई तुम्हारी एक पहिए वाला साइकिल। पापा आप बहुत ही कमजोर हो।